दोस्तों, मैं हूं अमित और फोन रखने नई वीडियो में आपका स्वागत है। और दोस्तों, ये है वीवो का लेटेस्ट स्मार्टफोन जो आज इंडिया में लॉन्च हुआ और ये है वीवो Z1X। अगेन अगर हम बात करते हैं वीवो की तो इनोवेशन के मामले में तो बहुत ही नए एडवांस फीचर लेके आता है ये वीवो। लेकिन यहाँ पर पिछले महीने वीवो लेके आया था वीवो Z1 Pro और अब है यहाँ पर वीवो Z1X। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और मैं आपको दिखाता हूँ इस फोन के सारे फीचर्स और एक छोटा सा सरप्राइज आप लोगों के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पर है वीवो Z1X का बॉक्स और राइट साइड में आपको यहाँ पर इनकी ब्रांडिंग मिल जाएगी और पीछे की तरफ एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो क्लियरली आपको बोलता है कि मेड इन इंडिया फोन है। अगेन इंडिया का लोकेशन भी दिया हुआ है जो है यहाँ पर नोएडा का फैक्ट्री, और प्राइसिंग इन्फॉर्मेशन काट दी गई है, लेकिन आपको डिस्क्रिप्शन एरिया में इनकी प्राइसिंग के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर हम बात करें तो यहाँ पर मेरे पास है फैंटम पर्पल कलर और एक और कलर भी है जो है फ्यूजन ब्लू जो इंडिया में लॉन्च होने वाला है। यहाँ पर यह आता है 6GB रैम प्लस 128GB की स्टोरेज के साथ और कुछ एडिशनल स्पेसिफिकेशंस ऊपर आपको मिल जाते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है मेड इन इंडिया। चलिए खोलते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं पैकेज कंटेंट्स को। और दोस्तों, हमने जैसे ही यहाँ पर बॉक्स को खोला, सामने है वीवो का एक छोटा सा बॉक्स। अगेन इस बॉक्स के अंदर काफ़ी चीज़ें हैं और इंटरेस्टिंगली कुछ नया है। यहाँ पर इसी बॉक्स के अंदर हमें मिल जाता है यहाँ पर USB केबल, और ये बेसिकली है टाइप C का केबल जो एक अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पर है हमारे सामने यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और वारंटी बुकलेट जहाँ पर आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाएगा, वो सब चीज़ें इसी के अंदर आपको मिल जाती हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हो यहाँ पर आपको एक ट्रांसपेरेंट केस मिल जाता है बॉक्स के अंदर, और इसी के बाद यहाँ पर हमारे सामने है ये नया वीवो का स्मार्टफोन। अगेन मैं इसको रखता हूँ कुछ देर के लिए साइड में। यहाँ पर है IMI स्टिकर्स भी, और उसके बाद यहाँ पर हमें मिल जाता है एक सिम एजेक्टर पेन, और उसके बाद यहाँ पर जो अच्छी बात है यहाँ पर आपको मिलते हैं ये ईयरफोन्स। अगेन यहाँ पर ये 3.5 हेडसेट जैक के साथ आते हैं, मतलब इस फोन के अंदर भी आपको मिलेगा 3.5mm हेडसेट जैक, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है आज के दिनों में। और फाइनली यहाँ पर है वीवो का पावर एडेप्टर, और यहाँ पर अच्छी बात यह है कि यह आता है 22.5 वॉट का वीवो फ्लैश चार्ज एडेप्टर, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि जनरली सारे ब्रांड्स आपको 10 वॉट का पावर अडेप्टर दे देते हैं जहां पर वो कॉस्ट कटिंग करते हैं, लेकिन आपको मिलता है स्लो चार्जिंग फीचर। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूं ये स्मार्टफोन। यहाँ पर ऊपर की तरफ है सिक्योरिटी प्रोटेक्शन। हम इसको खोलने की कोशिश करते हैं और जैसे ही हम इसको निकालते हैं हमारे सामने यहाँ पर है फैंटम पर्पल कलर का ये वीवो Z1X स्मार्टफोन, और दिखने में काफ़ी स्टाइलिश लगता है ये फ़ोन, और अलग ही टाइप का फिनिश है। अगेन डिफरेंट लाइट रिफ्लेक्शंस में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर वर्टिकल लाइंस भी दिखेंगे और ऑब्वियसली हॉरिजॉन्टल लाइंस भी, लेकिन वो काफ़ी सटल है और इतने क्लियरली विजिबल नहीं है। अगर हम बात करते हैं इस फोन के फिजिकल ओवरव्यू की तो रेयर में आपको मिलता है ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप, जहां पर आपको मिलता है क्लियर ब्रांडिंग 48 ट्रिपल कैमरा का और वीवो की ब्रांडिंग है। फ्रंट की साइड में आपको मिल जाता है इनका क्लीन डिजाइन, जहां पर एक छोटा सा नॉच है जहां पर आपको फ्रंट कैमरा मिल जाएगा। राइट साइड में आपको मिल जाएंगे वॉल्यूम रॉकर्स और ऑन ऑफ स्विच, और लेफ्ट की साइड में आपको मिल जाएंगे सिम कार्ड के स्लॉट्स और एक डेडिकेटेड बटन जिससे आप AI कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब आप अपने गूगल असिस्टेंट को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। नीचे की तरफ आपको मिलता है टाइप C का पोर्ट, स्पीकर ग्रिल, माइक्रोफोन, 3.5 हेडसेट जैक, और ऊपर की तरफ आपको मिलता है सेकेंडरी नॉइज कैंसलेशन माइक। अब चलिए मैं करता हूँ इस फोन का बूट अप, और जब तक ये फोन का सेटअप कंप्लीट होगा मैं आपको देता हूँ इस फोन का कंप्लीट ओवरव्यू। दोस्तों, यहाँ पर वीवो Z1X आता है सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ। यहाँ पर आपको मिलता है 6.38 इंचेस का डिस्प्ले जो है फुल HD प्लस रेजोल्यूशन के साथ, जहाँ पर आपको रेजोल्यूशन मिलता है 2340x1080p का। इस फोन के अंदर आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 712 AI चिपसेट, और वहीं पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर रैम मिलता है 6GB का, और स्टोरेज के दो अलग वेरिएंट्स आपको मिल जाएंगे जो है 64GB और 128GB के। अगर हम बात करते हैं कैमरा की तो यहाँ पर फ्रंट में आपको मिलता है 32 मेगापिक्सल का कैमरा, जहाँ पे एपर्चर है f2.0। अगर हम बात करते हैं रेयर कैमरा सेटअप की तो आपको मिलता है 48 मेगापिक्सल का कैमरा, जिसके साथ आपको सेकेंडरी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का जो है एक वाइड एंगल कैमरा, और उसी के साथ साथ आपको मिलता है एक 2 मेगापिक्सल का बोके कैमरा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं बैटरी की तो इस फोन के अंदर आपको मिलती है 4500 mAh की बैटरी, जिसके साथ आपको मिलता है 22.5 वॉट का वीवो फ्लैश चार्ज।
इसके बाद अगर हम बात करते हैं ओवरऑल फ़ोन के वेट की, तो इस फ़ोन का वेट है 189.6 ग्राम्स और ये फ़ोन बना है प्लास्टिक बॉडी से। अगेन अगर हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर की, तो ये फ़ोन रन कर रहा है एंड्रॉइड 9 के ऊपर, जहाँ पर आपको मिलता है इनका फन टच OS 9.1 और इस फ़ोन के अंदर आपको मिलता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर। यहाँ पर मैं अभी सेटअप कंप्लीट कर रहा हूँ इन डिस्प्ले का फिंगरप्रिंट स्कैनर का, जिसके बाद मैं आपको इसका एक कंप्लीट डेमो भी दे दूंगा जैसे ही फ़ोन का सेटअप कंप्लीट हो जाएगा। इंटरेस्टिंगली यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग स्टाइलिश एनिमेशंस आपको मिल जाते हैं और आप किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर हम सेटअप कंप्लीट करते हैं और यहाँ पर मैसेज आ गया, कॉन्ग्रेचुलेशंस योर फोन हैज़ बीन सेटअप यूज नाउ। और ये रहा इस फ़ोन का होम स्क्रीन। अगेन ये है फन टच OS 9.1, जहां पर आपको ये सारे एप्लीकेशंस होम स्क्रीन के अंदर ही मिल जाएंगे, मतलब कोई ऐप ड्रॉवर नहीं मिलेगा। यहाँ पर है आपके सामने गूगल बेस्ड फोल्डर, प्ले स्टोर है, आई मैनेजर है, एल्बम्स है जहाँ पर आपके सारे फोटोज आ जाएंगे। इसके बाद काफ़ी सारे एप्लीकेशन है प्री इंस्टॉल भी, जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप, ओपेरा, WPS ऑफिस। तो कुछ ऐप्स तो ऑब्वियसली आप यूज़ करोगे और यहाँ पर अमेजॉन शॉपिंग भी है, जिसके बाद आपको कुछ एडिशनल ऐप्स भी यहाँ पर मिल जाएंगे। मैं फटाफट से जाता हूँ यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर, और यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर हम लोग अगर देखते हैं तो अबाउट एरिया के अंदर आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। जैसे कि अगर हम बात करते हैं रैम और स्टोरेज की, तो 6 GB का रैम है, 128 GB स्टोरेज है, जिसमें से 115 GB आपको मिल जाता है आउट ऑफ द बॉक्स। इसके बाद अगर हम बात करते हैं दूसरी चीज़ों की, तो यहाँ पर आपको अल्ट्रा गेमिंग मोड मिल जाएगा, जो भी फीचर है, मोटर बाइक मोड भी आपको मिल जाएगा, और उसके बाद आपको फिंगरप्रिंट फेस अनलॉकिंग का सेटअप का भी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर हम जाते हैं अबाउट फोन में, तो यहाँ पर फन टच OS मेंशन्ड है, Vivo 1917 इस फोन का मॉडल नंबर, IMEI नंबर है, और उसके बाद सिक्योरिटी पैच है जुलाई मंथ का, और यहाँ पर प्रोसेस इन्फॉर्मेशन भी आपको अवेलेबल है। सो ओवरऑल सारे डिटेल्स मैंने आपको यहाँ पर फ़ोन के बारे में तो बता दिए हैं। अब हम जाते हैं कैमरा की तरफ। दोस्तों अगर हम बात करते हैं कैमरा की, तो इस स्मार्टफोन के अंदर कैमरा के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, और मैं शुरुआत करता हूँ सबसे पहले, तो यह है डॉक मोड, जहाँ पर आप डॉक्यूमेंट स्कैन कर सकते हैं। प्रो मोड है, जहाँ पर आप सारे एडिशनल फीचर्स का बेनिफिट ले सकते हैं। पैनोरामिक मोड है, जहाँ पर आप पैनोरामा शॉट ले सकते हैं। नाइट मोड फॉर लो लाइट फोटोग्राफी। AI ब्यूटी, जहाँ पर AI इंटेलिजेंस के द्वारा आप बहुत ही बेहतरीन फोटोज ले सकते हैं। फोटो मोड है, फोटो मोड के अंदर अगर आपको चाहिए तो यहाँ पर मल्टीपल फिल्टर्स मिल जाएंगे। यहाँ पर है आपको बोके मोड, उसके बाद है यहाँ पर वाइड एंगल मोड, जहाँ पर आप वाइड एंगल शॉट्स भी ले सकते हैं। और उसी के अलावा अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको मिलता है पोर्ट्रेट लाइटिंग के इफेक्ट्स, जहाँ पर आप स्टूडियो लाइटिंग है, अलग अलग इफेक्ट्स भी आपको मिल जाएंगे, और उसी के साथ आपको लाइव फोटो का फीचर भी मिल जाएगा। HDR का ऑप्शन भी है, और सेटिंग्स में आप जाके एडिशनल चेंजेस भी कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर फोटो का एस्पेक्ट रेशियो चेंज कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए पाम मोड, टच मोड, वॉइस मोड, तो आप इस तरह इन सारे फीचर्स को भी एक्टिवेट कर सकते हैं। 48 मेगापिक्सल मोड का भी ऑप्शन आपको इन्हीं के अंदर मिल जाएगा। अगर हम बात करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो वीडियो के ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, और वीडियो में भी बहुत ही अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये है कि आप वीडियो को भी वाइड एंगल लेंस से शूट कर सकते हैं, जो काफ़ी एक यूजफुल फीचर है। अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 720p वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है, 4K तक का भी मिलता है ऑप्शन, जो एक अच्छी बात है। इसके बाद है फन वीडियो मोड, जहाँ पर आप फिल्टर्स का बेनिफिट ले सकते हैं लाइव वीडियो में, और आप इसको अपने फेस के ऊपर दिखा सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर AR स्टिकर्स का भी मोड आपको मिल जाता है। अगर हम बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो ये है लाइव फ्रंट कैमरा, ये है AI ब्यूटी, और मुझे नहीं पता क्यों कहाँ पर ब्यूटी है, क्योंकि आई थिंक दिस माइट वर्क वेल ऑन गर्ल्स, क्योंकि वहाँ पर पिंपल्स सब कुछ गायब हो जाएंगे। बट नॉनदलेस ये है सारे ऑप्शंस। यहाँ पर वीडियो में आपको अगेन आई एम सरप्राइज्ड, मतलब वीडियो में 4K वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, विच इज़ अगेन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग। फन वीडियो है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया था। यहाँ पर अलग अलग फिल्टर्स आपको मिल जाएंगे, इफेक्ट्स आपको आपके फेसेस के ऊपर दिखेंगे, जो एक इंटरेस्टिंग मोड है। और उसके अलावा यहाँ पर AR स्टिकर्स भी है, जहाँ पर आपको वीडियो के अंदर ही स्टिकर्स आपके लाइव वीडियो के अंदर दिखेंगे, जो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है। तो आई थिंक दीज आर सम वेरी कूल फीचर्स। इनफैक्ट AI ब्यूटी के बाद आपको यहाँ पर नाइट मोड अगेन फ्रंट कैमरा में नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पर रेयर कैमरा में ही मिलेगा। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको पैनोरामा मोड भी मिल जाता है। तो ये थे कुछ फीचर्स जो आपको इस फ़ोन के अंदर मिल जाते हैं। अगेन यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट लाइटिंग का इफेक्ट भी है, जहाँ पर आप स्टूडियो लाइट और स्टीरियो लूप ये सारे फीचर्स के बीच में आप चेंज कर सकते हैं, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है। तो ये है सारे मोड्स, और अब मैं आपको दिखाता हूँ इस फ़ोन से कुछ खींचे हुए फोटोज़, जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये स्मार्टफोन कैसे काम करता है और कैसा है इसका कैमरा।
दोस्तों ये था एक कंप्लीट अनबॉक्सिंग और एक ओवरव्यू वीवो के लेटेस्ट Z1 X स्मार्टफोन के ऊपर। अगर हम बात करते हैं तो फोन इतना हेवी लगता नहीं है, दिखने में काफी कूल लुकिंग है। 4500 mAh की बैटरी है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहाँ पर 22.5 वॉट का चार्जिंग सपोर्ट है, जिससे फटाफट चार्ज हो जाएगा। कैमरा सेटअप बहुत ही बेहतरीन है। वीडियो के अंदर सेल्फीज में मतलब आप व्लॉगिंग करते हो तो 4K वीडियो रिकॉर्डिंग का फीचर है, जो एक अच्छी बात है। उसी के साथ साथ अगर हम बात करते हो तो यहाँ पर वीडियो में वाइड एंगल रेयर कैमरा से भी शूट करने का मोड है, जो भी एक अच्छी बात है। मतलब आपको बी रोल्स लेने हैं, कुछ शॉट्स लेने हैं वाइड एंगल में, तो आप उससे भी ले सकते हो, तो वो भी एक बहुत ही बेहतरीन फीचर है। प्लस सबसे अच्छी बात यह है कि मिनिमम बेस वेरिएंट 6GB रैम के साथ आता है, जो भी एक बहुत ही अच्छी बात है। तो ये था एक कंप्लीट अनबॉक्सिंग वीवो के Z1 X स्मार्टफोन का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, और आपको पता ही होगा कि इस महीने हमारे चैनल में हर दिन एक नया वीडियो आएगा और हर वीडियो में आप जीत सकते हैं कुछ। तो इस वीडियो के अंदर आप में से कोई एक जीत सकता है वीवो का Z1 X स्मार्टफोन। अगर आपको जीतना है यह स्मार्टफोन तो आपको सिर्फ कमेंट करके बताना है कि आपको कौन से वो 3 फीचर्स अच्छे लगे इस स्मार्टफोन के। बस वो 3 फीचर्स के कमेंट कीजिए नीचे, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। 4 ही सिंपल से स्टेप्स है और आप में से कोई एक जीत सकता है ये लेटेस्ट वीवो Z1 X स्मार्टफोन। दर्शक दोस्तों, मैं हूं अमित और मैं आपको मिलता हूं हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।